तो हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो चलते हैं अभी हम सेटअप पर। तो ये देखें, ये आ गए हमारे बड़े वाले चिक्स, कैसे खेल रहे हैं। ये अपना सुबह में ये लोग लड़ रहे थे आपस में। तो ये हैं हमारे छोटे वाले चिक्स। तो ये छोटे वाले चिक्स भी अपना मस्ती कर रहे हैं। तो गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता है, आज है 12 रबीउल अव्वल। आप लोग को सबको मुबारक। और ये रहे हमारे तोते। और ये वो तोती है जिसको हमने कल पकड़ा था, कल के मिनी व्लॉग में जिसको पकड़ा था हमने। और ये आ गई दूसरी तोती और वो ऊपर नर बैठा हुआ है। तो गाइस, आपको हमारा व्लॉग कैसा लगता है प्लीज़ कमेंट में बताएं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।